भारत का वो गीत जिसने भारतीयों में देशभक्ति जगा दी वो था वंदे मातरम। ये जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी थी ना, इसका 12वां अधिवेशन 1896 में कलकत्ता में आयोजित हुआ था और इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे रहीमतुल्ला एम सयानी। इसी अधिवेशन में ही पहली बार रविन्द्रनाथ टैगोर ने वंदे मातरम गाया था। यह गीत बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा 1870 में लिखा गया था और उसके बाद 1882 में उनके प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ में शामिल कर दिया गया था। धीरे धीरे यह गीत आजादी की लड़ाई की पहचान बन गया। वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।